अस्सलाम वालेकुम। सुबानी चैनल वाले देखने वाले को सबको, मेरे बहन भाइयों को सबको अस्सलाम वालेकुम। बड़ी देर बाद मैंने एक वीडियो बना रही हूँ। आजकल तो मौसम ऐसा कि गला भी ख़राब, मेरा अपना भी ख़राब है। शायद मेरी आप आवाज़ सुन रहे होंगे। तो बच्चों का भी ख़राब है, सबका ख़राब है। तो मैंने सोचा कि दवाइयों से तो कुछ फ़र्क पड़ नहीं रहा, इसके बाद अपना कोई घर का मजून ही बना लें जिससे बच्चों का गला ख़राब, सीना जाम, उससे बेहतर ये मैं मजून तैयार कर रही हूँ। तो ये है सुंड। मैं सुंड पीसी हुई बाज़ार से ही मिलती है, लेकिन मैं खुद ही ले आके कूट के और इसके पाउडर बनाती हूँ। और उसके दुपट्टा होता है एक, उससे छाना जाता है। एक तो छन्नी होती है बिल्कुल बारीक वाली, वो भी होती है। एक मलमल का तो कपड़ा होता है, उससे छना जाता है। उससे के गले में जो इसमें ज़रात होते हैं छोटे मोटे, वो नहीं आते। और ये है सुंड, ये सुंड है। और ये है मुलट्ठी का पाउडर, ये वाला, ये मुलट्ठी का पाउडर। और ये है काली मिर्च। और इसके बाद ये है शहद। सुंड इसलिए कि ये जो सर्दी से बचाती है, और वैसे ही बादी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और ये है मुलट्ठी। मुलट्ठी का जो पाउडर है, ये जो गले में आपकी खराश होती है या सोजिश होती, सब ये इससे ये ख़त्म हो जाती है मुलट्ठी की। काली मिर्च को आपको पता है कि बहुत सारे फ़ायदे होते हैं काली मिर्च के। और बेहतरीन काली मिर्च जो ना खुद ले आके मतलब पीसता है, पाउडर बाज़ार से वो नहीं लेना। और शहद, हम शहद इस्तेमाल करते हैं, ये देखें। और इसमें जब बन जाए, ये छोटा अजार रखे, इसमें मजून बना के ये रखें। और ये आप चीज़ देख सकते हैं, सुन, मुलट्ठी, काली मिर्च और शहद। और इसके लिए ये खाली तैयार है।